हेलो। हेलो सर, हेलो सर, वसीम दुरानी हियर। हाँ यस सर, हार्टी वेलकम यू एंड योर टीम सर फॉर दिस ओकेजन। सो विदाउट टेकिंग मच ऑफ टाइम आई या हैंड ओवर द चार्ज टू यू मिस्टर प्रवीण, सर प्लीज। यस हाय सर। प्रवीण, यू कैन लाइक थैंक प्रेजेंट द पीपीटी टू स्टार्ट विद। यू। ओके सर, आई एम गोइंग टू स्टार्ट। Is my screen is visible, sir? No, not yet. Sir, kindly stop your presentation, Mr. Somnath sir, huh? Yeah, now Somna, sir. I will stop my yeah, okay sir, presentation. okay. Yeah, now it's visible. Okay, All the students are requested to pin Praveen's screen so that his presentation will be visible on your screen. So Praveen sir will guide us, and after that, if you have any query, any question, so over to Praveen sir. thank you sir. Sir, will you explain something, Vasim sir? Yes, Okay, so okay sir. I'll start with the session. Guys, very good morning. This is Vaseem Durrani from Edifico Tech Private Limited. I am the director of Edifico, and we are a 10-year-old organization, and we guys are the pioneer in providing the value addition program. We are doing the value addition program since 2012 as of now. And in the different latest technologies, we have started with, say, for example, with the .NET and Java and PHP. Now we have reformed and transformed so many careers up till now, and now we are delivering the latest technologies like blockchain, machine learning, data science, Android app, Kotlin. So we have reformed, and as per the industry requirement, we have actually designed the new courses. We are into consulting also, wherein like we are providing the consulting to the industries, providing them the solutions, different type of solutions. And using those particular experiences, what we do is we actually provide our students a different sort of experience with us. We believe in project-based learning, while we actually provide the project to the students and give them the guidance to actually complete that, so that they'll gain the good enough experience that this is the technology, and with the help of this technology, they can actually implement these kind of a projects. So now, Praveen sir will actually explain you what is Android, and with the Android mobile application, what kind of project you can implement in your curriculum, as well as you can become entrepreneur if you come up with a very nice idea and you can convert that idea into actually a product. So how you can do that with the mobile app applications. So now Praveen sir will start with the different things that we do. So now, if you see in front of you, till now, like more than 22,000 students we have already trained, and more than 11,000 students are placed from our side as well. So Praveen, now you start with the session. Okay, sir. Thank you so much. Good morning to everyone. I am Praveen, and from last Good year, I'm afternoon, sir. working. Good afternoon. Good afternoon. Everyone can hear me? You can go ahead. Okay. So today we are going to learn the Android. What is Android with and what is Java? I'm going to explain the each and everything. Paul, I'm going to explain the Android. So first of all, what is Android? Android is a Linux-based operating system for the mobile device, like your tablet, like your mobile, and many other devices also, like TV and also you can use this for the watch also, washing machine, and many more. It is a middleware.
what is the meaning of the middleware? Means the kernel of the Android is developed in the Linux, as I said, the Linux based operating system. The kernel of the Android is developed in the Linux. So the kernel will interact with your application. For the interaction, there is a need of the middleware. So Android is also working as a middleware between the application and the kernel. So the next point is the key APIs. What are the key APIs? As we going to purchase a new mobile, then it will give us some predefined applications like Chrome and YouTube and Play Store and calculator and many more other things. This group of APIs or the application are called key APIs. So the Android is the key APIs, group of key APIs. These three lines explain the Android in single terms. I hope you understand the what is Android. It's a Linux based operating system. Another is a middleware. Another is a key APIs. So the Android is developed by the OHA, means Open Handset Alliance, and Google. 80 plus companies are including in the development of the Android with Google. These 80 plus companies are related to the different departments like Airtel, Vodafone, Samsung, Google, HTC, and many more companies. These companies are developing, some companies are developing the mobile handset. Some companies are providing the network services like Airtel and Vodafone. Some companies are providing the semiconductor services. For what purpose of the semiconductor in Android? Because our mobile is using the processor and some chips to store the data and many other things. These are made up of the semiconductor. So all the company, nearly about 80 plus companies, are participate in the development of the Android. So after this, so what are the new things in the Android feature of the Androids? So first of all, why we need the Android? At the time of the development of the screen touch mobile, it's a need to be develop a operating system that is very familiar or very easy to use with the screen touch mobiles. So Android gives some feature to develop a screen touch mobile. One is a beautiful UI. You can develop a lot of things in the Android with a very beautiful UI. It provides some widgets like button, like edit text, like toggle button, like drop down, combo box, list, recycle view, and card view, and many more things you can use the with the widget of the UI. Connectivity. You can connect your mobile SIM of the kind GMS or the EZ, CDMA, Bluetooth, Wi-Fi, and WiMAX. These are some feature of the connectivity of Android. So the Wi-Fi is a very sir, your voice is not there. Sorry to disturb, but you are not audible, sir. Praveen, sir. Praveen, hello.
So guys, his system is actually started stuck up automatically in between. Because of that, now he's just restarting his system and then we'll commence with the session. In the meantime, like I'll just give you the idea. We have already been given so many value addition program. So now I'll just give you the idea of what is the value addition program. Some of you might have already taken the validation program from the Edifico or I think from other organization, but like what is the actual essence of the validation program? So in the validation program, what we do is we actually take one particular technology. So right now we are going to take Android as technology, and in the Android, what you guys will be learning, you will be learning how we can create the application first and then how we can actually interface with the different hardware that we have with us. Say for example, we have Wi-Fi, we have Bluetooth, we have GPS. So how we can actually create certain application which utilizes this GPS technology or with the you can say the Bluetooth technology, and with the help of which you can actually have an idea. Say for example, you have a Zomato application, you have a Google Map application, how those application actually works, and you can put up your own idea. Idea, if you talk about, like you can create the complete 3D view of your complete campus, and inside the campus, you can mark your friends. Ki my friend right now is in this location, my friend is right now in this location, I want to actually reach to my friend, so how I can reach in certain period of time. So you can create your own navigation, the campus navigation system, using the, you can say, your mobile phone or your Android application. So these kind of innovative project you can implement. If you just attend these 6 days of a program, then you'll understand this is how the architecture is there. This is how you can create the application. And now you have certain ideas, so you can implement those ideas also. So that's the advantage of having the value addition program alongside with your curriculum. In the curriculum, you actually learn so much of a theoretical concept. And with the help of this validation program, you have the chance to actually implement those theoretical concepts. So so I think some of you might have the idea, these days you have data analytics, you have the machine learning, wherein like you can have different type of visualizations. And now these days you have, every day you will see like different innovative mobile application comes up every day. So who implement these applications? They students like you actually implement these kind of applications. But if you don't know how to use those tools, how to actually utilize those particular things, how you can actually implement the application out of your idea. So it's better to actually first get the taste of the application or taste of the tool, and then try to come up with your own idea and implement that idea. Take 4 months, 5 months, take our guidance and try to implement your own ideas. That is very, very important. Okay. I think Praveen sir is back. Let me see.
हाँ वसीम सर, हेलो जी सर जी। आप प्रवीण सर ज्वाइन नहीं हुए अभी? प्रवीण सर ज्वाइन हुए हैं, प्रवीण सर का माइक ऑफ है, म्यूट है आई थिंक। He's just joining in 1 minute, sir. Just joining in 1 minute. Okay, sir. Okay. I think there is still the problem there with the Praveen sir. What I'm doing is, guys, I'm just giving you the brief of what we will be having in this complete 5 days of program. Just look at this slide right now. Is this visible to everyone? Like my screen is visible, right? So we will start with the just a second. Okay. So what we'll do is we'll start with the introduction to Java, because like when we talk about the Android,
the complete Android is being implemented on Java. So the Java concept has to be, if you know it, it has to be, you can say, brushed up. Or if you don't know it, so we have to just think over it and you have to start it with the scratch. So we will be covering day one, we'll be covering the concept of the Java. After that, like we will be, in the first day only, you'll understand how to install the Android and how you can actually take up the Android Studio and start what is the architecture of the Android Studio, and then how you can actually implement your first application, wherein you will be just writing your name or having a drag and drop thing, and you will be having certain kind of, you can say, mini application wherein you're just entering the form. And after that, in the day two, we will be taking the different, you can say, components of your Android application, wherein you can create the nice UI and having the buttons, input boxes, list box, sliders, drag and drops. So you'll understand the complete layout, how you can actually have a different images, different type of you can say buttons. You will be having the good idea. In the day two, we will be actually working completely on the Android. Now, what is the beauty of the Android is you all will be having, must be having the smartphone with you. So whatever you're implementing on the simulator on the Android Studio, you can right away check it on your mobile phone. That's the beauty of the Android. Right away in the real time, you can see whatever you're implementing. So every day you will be having your own applications. So in the second day, you will be creating the application completely software based, wherein you are creating the forms, you're actually making the tic-tac-toe game, or you might be implementing certain different business logics. And after that, you'll understand on the day three, we'll be taking the camera into consideration, wherein like you can create the different innovative application wherein you can switch on and off your camera, and then you can start taking the face recognition, or you can start whatever different application you already have in your mobile phone or in the Android, the pre-built applications, so you can apply those things on your camera. So we won't be taking that like machine learning into consideration, but you can actually do certain mathematical calculation on the frame that you are capturing. And then after that, you can save it on your the SD card or the internal storage that you have in your this thing. Then I think day four is not visible to you. Just a second. So now if you see here in day four, so in the day four, you will understand how you can actually have a web view, then recorder, and then you will be taking the hardware into consideration, wherein you create certain application wherein you have two mobile phones and you are pairing with those two mobile phones with the Bluetooth and you're creating the chat application. And same thing, you can do it with the Wi-Fi. So you can create a hotspot and then you can create a complete chat application, or you can actually create an application similar to your, what is the name of that application wherein like we can share the data, share it. Share it as one application. So you can create the application in a very, you can say, similar manner that we have the share it up, wherein you can save your documents, your different videos, or your images, anything you can share from one mobile phone to other mobile phone. And what modification you can do after that? The modification is if you want to send to multiple, so how you can create your application to modify which your share it is not providing. So you can modify that application to send it to multi. In Bluetooth also, how you can send it to multi. So that kind of a brain you have to apply and then take up that challenge ki, yes, I will be making this application which has the capability to send the data to the multi devices. And then in the day five, we will be taking a step ahead wherein like we will be implementing the text-to-speech application, voice recognizer application, we'll be accessing the phone calls, we'll be accessing the SMSs, and then you can come up with a different idea ki, sir, I want to have this kind of application wherein I'm reading the SMSs and I'm reading the OTPs. You generally might be having the idea these days, like we use the Paytm, we use the UPI, and automatically they grasp the OTP of the SMSs. So how they do that? So for that, you can create your own application wherein like you're automating whenever some specific text is coming, so how you're reading that text automatically and showing it on your application. So that thing will be taken into consideration on the day five. And then after that, in day six, we'll be taking the Google Map into consideration, wherein we will be taking you through the navigation
and how you can actually have your own navigation system, how you can utilize the power of the Google Map and the power of the Android and club together and create the very nice application. Like these days, if you see every application, like you have Zomato, you have Swiggy, every application have their own layer written on it, wherein they have their own cartoon on own different type of, you can say, actor, which is showing on the Google Map. So how you can put that, and then you can move that as per the movement of his mobile phone. So with the help of this Google Map application and their location location API, you can actually build a very strong 3D navigation system. So these things are not that difficult, but you need to understand from where you have to start and where how you have to implement, and then how you can actually complete those things. So for that only, we have the 6 days of a program wherein you'll understand this Wi-Fi, this Bluetooth, this GPS system is not that difficult to actually implement in your application. These are certain pre-built APIs are available. You should only understand how you can utilize this, and you have your own idea. Now, how you can get the idea? First, you need to implement which has already been there. While implementing, you might come up with a different idea. And then you should have certain bunch of trainers or the guiders or the supervisors who can actually guide you to implement your own idea. And we always work on that. We actually encourage students to come up with a different idea of the project. We give them hundreds of ideas and then they come up with their own idea. And then we try to get that idea implemented. Because if the idea is yours, the project is yours, you will do very good in that, or you might work all day long for your specific project. So if you are enthusiast of learning the technology, I'm telling you these 6 days would be very beneficial for you, and you will be given one project after the training, and that project I will be taking responsibility to get it complete within this complete semester of yours. Take up a bigger project and divide that bigger project into chunks of software modules and get that implemented till the end of the December, end of this semester. So not only the 6 days of a program, I'll be taking the complete responsibility of your the complete semester. So first we'll teach you the technology in the 6 days, and after that you can get the complete guidance to implement your larger project. The project that you have in your mind or whatever you have taken as a challenge, I will get that complete. Okay? So this was the thing, like, Praveen sir would have been like telling you this thing only. So now if you guys have any question about the project based learning program or the validation program, you can ask me. We can have a question one-to-one session, like you can ask me any question if you have. Guys, any query you can ask me. Somnath sir, hello. Yes, sir. I'm saying, like, student can ask me the question if they have any query related to the program. Okay. Dear students, do you have any questions related to Android? Any question, any idea that you would like to share at this moment? Yeah, any question related to the delivery, the kya hoga, kya nahi hoga, aise questions aate hai na.
यू गाइस कैन आस्क मी एनी क्वेश्चन, देयर इज नो प्रॉब्लम. कैसे होगा सर, क्या प्रोजेक्ट होंगे, बिकॉज आई हैव जस्ट एक्सप्लेन यू दिस थिंग. वी विल बी गिविंग मोर फोकस ऑन द केस स्टडीज एंड द असाइनमेंट्स. So we will be giving you the task to implement, and we will be implementing in parallel with you guys. So you'll understand ki project start kaise hua, humne usse implement kaise kiya, aur wo end kaise hua. Yehi cheez hoga. Every day you will be having different tasks. To subah se leke shaam tak kuch 4-5 tasks roz karenge, jisse aapko pura idea hoga ki kya cheez ho rahi hai. Hello. Ji. Sorry for interruption, sir. I'm there. हाँ प्रवीण, अच्छा तुम हो रहे हो. ओके मैंने अभी इनको एक्सप्लेन, तो मैं ब्रीफ कर देता हूँ. मैंने इनको पूरे डे 6 तक हम क्या करवाएंगे वो पूरा एक्सप्लेन किया, एंड आफ्टर दैट मैंने अभी बच्चों को पूछा इफ दे हैव एनी क्वेरी दे कैन आस्क मी. तो अभी बच्चे अभी क्वेरी लेके नहीं आए हैं, तो दे कैन कम अप विद देयर क्वेरीज की व्हाट विल बी द थिंग्स. ओके सर. So I'm going to share the screen. Okay, is there any question regarding the Android? जो सर ने बताया आप सभी का कोई प्रॉब्लम है, anyone? Okay, let me explain the everything. Sir, I have no experience in Java and Android. I will be able to learn. Yes, you can able to learn. आप सीख पाएंगे, बस आपको जो है थोड़ा सा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी जावा की. मैं आपको बता दूंगा कौन कौन से टॉपिक आपको लर्न करने हैं, ठीक है? वो सारी चीजें मैं बताऊंगा. देखिए जैसे सर ने भी थोड़ा सा पीपीटी के बारे में बताया होगा, पीपीटी में जो एक्सप्लेन की थी चीजें मैंने लिखी है उसमें, कि आपको जावा के अंदर क्या क्या रीड करना है. तो फर्स्ट डे में आपको क्या करूंगा मैं, आपको ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ द जावा, जावा के बारे में स्टडी करवाऊंगा. लाइक जावा स्ट्रिंग है आपके पास, जावा कलेक्शन है आपके पास, और मल्टी थ्रेडिंग है, उनके बारे में बताऊंगा. अगर उप्स के बारे में अगर आप लोगों को नहीं पता है, लाइक उप्स नहीं पता है आप लोगों को, तो आपको उप्स के बारे में थोड़ी सी स्टडी आपको करनी पड़ेगी, ठीक है? तो उप्स की स्टडी करने के बाद आप जो है वो सारे काम कर पाएंगे, ठीक है? सर आपने कहां तक बताया इनको? हेलो वसीम सर, आर यू देयर? हेलो हेलो सर, कैन यू हियर मी? Yes, yes, you are audible. Okay. Now, तो मैं बता रहा था कि Android के बारे में last day का जो मेरा जो मतलब session था, मैंने यहाँ पर लिखा है, देखिए topics में. तो first day को हम string के बारे में, collection के बारे में, multi-threading के बारे में थोड़ा सा discuss करेंगे, ठीक है? दूसरे दिन जो है इसी दिन में जो है Android Studio कैसे install करते हैं, कैसे हम इसको configure करते हैं. साथ में आपके पास अगर आपके लैपटॉप में 4GB रैम है, i3 प्रोसेसर है, यू कैन रन योर एंड्रॉइड स्टूडियो इन योर सिस्टम. बट इफ यू हैव द एटलीस्ट 8GB रैम और i3 प्रोसेसर ऑफ द 7th जनरेशन 10th जनरेशन, देन यू कैन रन एमुलेटर. देन व्हाट इज एमुलेटर? एमुलेटर इज द वर्चुअल मशीन. वर्चुअल मशीन लाइक यू हैव मोबाइल डिवाइस, मोबाइल डिवाइस से जब आप काम करते हैं तो मोबाइल डिवाइस को कन्फिगर करके आप अपनी एप्लीकेशन को रन कर सकते हैं. इन केस अगर आप अपने कंप्यूटर में ही रन करना चाह रहे हैं तो आप उसके लिए वर्चुअल मशीन कर सकते हैं. दैट इज द डेबिक वर्चुअल मशीन. दिस डेबिक वर्चुअल मशीन इज यूज टू रन योर एप्लीकेशन इन योर सिस्टम ऑल्सो. अगर आप मोबाइल में रन नहीं करना चाह रहे, आप यहाँ पर रन कर सकते हैं. तो वो मेरा एमुलेटर है.
फिर उसके बाद मैं आपको फर्स्ट ऐप के बारे में बताऊंगा, उसका आर्किटेक्चर बताऊंगा कि आर्किटेक्चर क्या होगा। देखिए अभी बताते हैं, यहाँ पर देखिए, तो ये मेरा आर्किटेक्चर डायरेक्टरी है एंड्रॉयड की। एंड्रॉयड में जब भी आप ओपन करेंगे तो आपको एक ऐप यहाँ पर देखेगी, ऐप का फोल्डर बन के आएगा, या फिर आपने जो भी आपके एप्लीकेशन का नाम दिया है वो एप्लीकेशन का नेम ऊपर लिखा हुआ आएगा, उसके अंदर जो है ऐप का जो है फोल्डर बन के आएगा। उसके अंदर फर्दर मेन तीन फोल्डर होंगे, एक आपका मैनिफेस्ट होगा, एक जावा होगा, एक रिसोर्स होगा। तो मैनिफेस्ट क्या करता है, मैनिफेस्ट के अंदर एक फाइल होती है एंड्रॉयड मैनिफेस्ट के नाम से, ये परमिशन प्रोवाइड करने के काम आती है। परमिशन लाइक आप यूजर से पूछना चाह रहे हैं कि आप जो है उसे इंटरनेट एक्सेसिबिलिटी देना चाह रहे हैं या नहीं, आपकी एप्लीकेशन जो है यूजर के कॉन्टैक्ट को एक्सेस करना चाह रही है तो क्या वो कॉन्टैक्ट को एक्सेस करे या ना करे। तो जैसे आप इंस्टॉल करते हैं, आपने व्हाट्सएप इंस्टॉल किया होगा या फेसबुक या कुछ और भी एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल की होगी, तो उस केस में जब आपने इंस्टॉल किया उसको, तो इंस्टॉल करने की जब इंस्टॉल कर रहे थे उस टाइम पे उसने पूछा कि अलाउ फॉर द कॉन्टैक्ट नंबर, अलाउ फॉर द करंट लोकेशन लाइक दिस, तो वो परमिशन हम कहाँ पे देते हैं, मैनिफेस्ट के अंदर। जावा के अंदर क्या होगा, एक मेन एक्टिविटी डॉट जावा के नाम से फाइल बन के आएगी, मैं अभी दिखाऊंगा आपको एंड्रॉयड स्टार्ट करके, एंड्रॉयड स्टूडियो स्टार्ट करके उसमें आपको देखेगा कि कैसे एक जो है जावा की फाइल बन के आती है। ड्रॉएबल में क्या होता है, ड्रॉएबल में लाइक आपने इमेज रखनी है, बैकग्राउंड में इमेज रखने के लिए, फोरग्राउंड में रखने के लिए, इमेज के लिए हमारे पास ड्रॉएबल नाम का फोल्डर है। यू कैन ऑल्सो क्रिएट योर ऑन स्टाइल फॉर द बटन, फॉर द बैकग्राउंड एंड अदर थिंग्स बाय द XML, तो वो स्टाइल भी आप किसमें रखेंगे, ड्रॉएबल में रखेंगे। What is layout? Layout having the many XML files. You have to be create the all the UI component with the help of XML. मैं अभी दिखाऊंगा आपको कि कैसे क्रिएट करते हैं। मेन्यू, मेन्यू लाइक आपने व्हाट्सएप अगर यूज करते हो तो उसके राइट कॉर्नर में 3 डॉट बन के आते हैं, वो मेरा ऑप्शन मेन्यू है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं वहां पर सेटिंग, स्टेटस, फलाना धमकाना वो सारी चीजें आती है, न्यू ग्रुप्स, कुछ इस तरीके से। तो वो जो ड्रॉप डाउन में पॉपअप जो बन के आता है वो आप मेनू से ला सकते हैं। मेनू मेरे पास 3 तरह के होते हैं, मैं एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे वो काम करते हैं। आगे है मिप मैप। मिप मैप में क्या होता है, वो इमेजेस आपकी होती हैं जिनसे आप जो है आपकी एप्लीकेशन का लोगो क्रिएट करते हैं। तो आप अपनी इमेज भी रख सकते हैं, बाय डिफॉल्ट एंड्रॉयड कुछ प्रोवाइड करता है वो भी रखी जाती है। वैल्यूज, वैल्यूज के अंदर क्या होता है, स्ट्रिंग डॉट एक्सएमएल होती है जिसमें आप कुछ नाम रखते हैं, जैसे मेरी एप्लीकेशन का नाम हो गया, किसी पर्टिकुलर कलर का नाम हो गया, या किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट का नाम, या कुछ और आप इसमें ऐड कर सकते हैं, और यहाँ पर एक बार ऐड करके उसे बार बार यूज किया जा सकता है। इसमें एक कलर की फाइल होती है कलर डॉट एक्सएमएल। कलर डॉट एक्सएमएल क्या करते हैं, आपको बहुत सारे कलर के, आप कलर के नाम को जो है नाम से जो है कलर को रख सकते हैं। एक्चुअली वी आर यूजिंग द हेक्साडेसिमल कलर कोडिंग, जो कि आप HTML में शायद आप लोगों ने पढ़ी होगी, हेक्साडेसिमल कलर कोडिंग, तो वो भी आप इसमें यूज कर सकते हैं। उसके बाद है लास्ट वन इज द ग्रीडल स्क्रिप्ट्स। ग्रीडल स्क्रिप्ट क्या करती है, आपको बहुत सारे ग्रिड्स प्रोवाइड करते हैं। अब ये ग्रीडल करते क्या है, ग्रेडल जो है आपको एक इंटरफेस प्रोवाइड करते हैं, एक लाइक जार फाइलें हैं, ये मेरी क्या करते हैं, ऑटोमेटिकली इंडिपेंडेंटली जो है वर्क करती हैं, और आपकी एक्सएमएल को कंबाइन करना है किसके साथ, आपकी जावा के साथ, या फिर जो प्रॉपर्टी आपके प्रोजेक्ट ने आपको नहीं दी है। लाइक मेरे पास जो है सर्कल में इमेज लाने के लिए कोई प्रॉपर्टी नहीं है, तो मैं क्या करूंगा, एक्सटर्नल जार फाइल अपने सिस्टम में उसका पाथ पास करूंगा, पाथ पास करने के बाद वो डाउनलोड होगी, फिर मुझे क्या करना पड़ेगा, उसको सिंक्रनाइज करना पड़ेगा, सिंक्रनाइज करने के बाद मेरी चल पड़ेगी। अब देखिए मैं यहां पर आता हूं, फर्स्ट ऐप में ये XML है मेरी, ठीक है, तो मैं इसको यहां पर शायद इसका साइज थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। तो यहां पर जब हम करेंगे XML फाइल को, तो XML फाइल में क्या होगा, XML फाइल में आपकी XML की कोडिंग होगी, लेआउट की कोडिंग होगी। तो जब कभी भी आप लेआउट यानी कि यू आर गोइंग टू बी क्रिएट द हाउ योर ऐप कंपोनेंट विल विजिबल, तो सबसे पहले आप लेआउट डिफाइन करेंगे। जैसे लीनियर लेआउट है, आप टेक्स्ट व्यू यूज करेंगे, तो टेक्स्ट व्यू उस लीनियर लेआउट में कैसे दिखेगा,
So first of all, you have to be declare the layout of the app. Like आप recycle भी use कर सकते हैं. आप जैसे आपके mobile में contact number show हो रहे होंगे name के साथ. उन name के साथ जो भी आपके contact number save हो रहे हैं, वो सारे के सारे कैसे show हो रहे हैं? एक recycle view है, जिसमें आपने एक एक करके name और उसका contact number जो है वहाँ पर डाल रखा है. वो शो हो रहे हैं और इसमें ऑटोमेटिकली स्लाइडर आपका यूज होता है, तो आपका लेआउट जो है बहुत इफेक्ट करता है. आई होप कि लेआउट आपको समझ आ गया होगा. लीनियर मैंने इसलिए यूज किया है क्योंकि मैं उनको वर्टिकली एक एक कंपोनेंट दिखाना चाह रहा हूं. अगर आपको साइड बाय साइड, टॉप टू बॉटम या कुछ इस तरीके से दिखाना है, मल्टीपल कंपोनेंट यूज करने हैं, यू कैन यूज हेयर रिसाइकल व्यू, यू कैन यूज हेयर कार्ड व्यू, यू कैन यूज हेयर ग्रिडल व्यू. तो ऐसे बहुत सारे व्यू आप यूज कर सकते हैं. अब इस लीनियर लेआउट में मैंने दो चीजें और पास की हैं, दैट इज द विड्थ. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द विड्थ? मीनिंग ऑफ द विड्थ इज विड्थ ऑफ योर एप्लीकेशन. ईच फेज ऑफ द एप्लीकेशन दैट इज विजिबल एट अ वन टाइम इज कॉल्ड एक्टिविटी. उसको हम एक्टिविटी का नाम देते हैं. एक्टिविटी पे आप बहुत सारे कंपोनेंट ऐड करते हैं. अब इसमें मैंने यहाँ पर मैच पैरेंट लिखा है. मैच पैरेंट लिखने के बाद मैं क्या करूंगा, यहाँ पर मैच पैरेंट का मतलब है जितने विड्थ आपके डिवाइस की होगी उससे वो मैच करेगा, उतने ही विड्थ आपके एप्लीकेशन की आ जाएगी. सिमिलरली हाइट पे भी मैंने मैच पैरेंट किया है, मतलब इट विल कवर द ऑल द हाइट ऑफ योर एप्लीकेशन. फिर मैंने पैडिंग पास की यहाँ पर. पैडिंग में मैंने यहाँ पर 16 dp लिखा है. 16 dp means padding left. Left से मेरे जो component होके आएंगे वो 16 dp थोड़े से अंदर होके आएंगे. Padding जो है आपके अंदर काम करती है, margin जो है outer area पे काम करता है. अगर आपने यहाँ पे margin pass किया होता तो आपका layout जो है, पूरा का पूरा layout जो है थोड़ा सा activity से थोड़ा सा एक दूसरे से दूर होके आता. तो इसके बाद यहाँ पर ओरिएंटेशन पास करते हैं. ओरिएंटेशन का मतलब है ये लीनियर लेआउट के साथ ही पास करेंगे, बाकी रिलेटिव लेआउट है, बाकी दूसरे लेआउट है उनमें अलग प्रॉपर्टी हम यूज करेंगे. तो वर्टिकल लेआउट का मतलब है यू आर गोइंग टू पास द कंपोनेंट वर्टिकली. जैसे मेरा एक बटन आया, फिर उसके ठीक नीचे दूसरा बटन आएगा अगर आप दूसरा बटन पास कर रहे हैं. अगर आप टेक्स्ट व्यू पास कर रहे हैं तो वो बटन के ठीक नीचे आएगा. ये आ गया मेरा इसका. फिर एक मेरी जावा की क्लास आएगी जिसके नाम होगा मेन एक्टिविटी डॉट जावा. सभी को आवाज आ रही है? हेलो हेलो, ओके, यू आर गेटिंग मी. देन इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद जो मेरा रहेगा वो ये रहेगा कि ये जावा की है. देखिए जावा में क्या है, जो पहली लाइन लिखी है मैंने उसमें लिखा है पैकेज. दिस इज द पैकेज. जावा में पैकेज लाइक अ फोल्डर. फोल्डर के अंदर, फोल्डर का नाम मैंने क्या रखा है, com.example. ये मेरा प्रोजेक्ट का नाम है, तो वही जो है फोल्डर का नाम भी बनके वही आएगा जो प्रोजेक्ट का नाम है. उसके बाद आपने कुछ भी इम्पोर्ट किया, ये बाय डिफॉल्ट इम्पोर्ट होके आएगा एप कंपोनेंट, क्योंकि ये मैंने यहाँ पर एक्सटेंड कर रखा है. एक्सटेंड का मतलब इनहेरिट कर रखा है, उसकी सारी प्रॉपर्टीज को मैंने अपनी क्लास के अंदर यूज कर रखा है. ठीक है, अब यहाँ पर बंडल नाम की क्लास है, os.bundle. बंडल क्या करता है, ग्रुप द कंपोनेंट इनटू सिंगल यूनिट. वो सिंगल यूनिट में आपका जो है ग्रुप करके देगा मुझे. फिर मैंने क्या किया यहाँ पर देखिए, कोई भी आप जब काम करेंगे तो आपको ऑन क्रिएट मेथड में करना है. अब ये ऑन क्रिएट में ही क्यों करें, बाकी किसी में क्यों ना करें? बिकॉज फर्स्ट ऑफ ऑल ऑन क्रिएट मेथड इज यूज टू इनिशियलाइज द मेमोरी, इनिशियलाइज द कंपोनेंट टू ग्रुप टूगेदर, इनिशियलाइज द मेमोरी फॉर द कंपोनेंट एंड ऑल्सो टू गिव द व्यू टू द यूजर. इट इंक्लूड द 6 फेज ऑफ द एप्लीकेशन लाइफ साइकिल. 6 के 6 फेज है मेरे पास. 6 फेजेस जो लाइफ साइकिल होती है एंड्रॉयड एक्टिविटी की, वो सारे के सारे एक फंक्शन से हम परफॉर्म कर सकते हैं, वो है ऑन क्रिएट. जैसे मेरी एक्टिविटी क्रिएट होती है तो क्या हो, हमने यहाँ पर सेट कंपोनेंट व्यू लिखा है. ये मेथड क्या करेगा, जो इस लेआउट में है, देखिए आर क्या है, आर मेरी प्री डिफाइंड क्लास है. ये एक क्लास बनाएगा, आर के नाम से ही बनेगी, हर एक्टिविटी में आर के नाम से ही बनेगी. वहां पर मेरा लेआउट है. लेआउट क्या है, लेआउट मैंने बताया था, मैं थोड़ा सा पीछे चलता हूं. तो
यहाँ पर मैंने क्या बताया था आपको, ये देखिए मेरे पास मैंने लेआउट के बारे में थोड़ा सा डिस्कस किया था, सॉरी डायरेक्टरी, दिस इज द डायरेक्टरी, और यहाँ पर एक लेआउट का जो है मेरा ऑप्शन बन के आया हुआ है। तो अगर जो लेआउट है मेरे पास, इसी लेआउट में अगर मैं जो है जाता हूँ, तो यहाँ पर देखिए आपको ये लेआउट दिख रहा है, यहाँ पर XML, आपके सारी XML फाइल जो UI क्रिएट करेंगी वो सारी XML फाइल लेआउट में रखनी है आपको। तो दिस लेआउट इज रिस्पॉन्सिबल टू एक्सेस द ऑल द XML फॉर द UI कंपोनेंट। UI कंपोनेंट जैसे आपका बटन है, आपका टेक्स्ट व्यू है, आपका दूसरे तरह के व्यूज हैं, वो सारे के सारे आप इसमें रखेंगे। तो ये हो गया हमारा लेआउट के बारे में। तो मैंने वही लिखा है यहाँ पर देखिए, जो मैंने प्रोग्राम यहाँ पर लिखा है जावा का, सॉरी दिस इज द जावा प्रोग्राम, जो ये जावा प्रोग्राम है मेरा, तो यही प्रोग्राम मुझे क्या करना है, इसी प्रोग्राम की में आर से लेआउट को एक्सेस करना है। तो लेआउट डॉट एक्टिविटी डॉट मेन, तो लेआउट डॉट मेन जो मैंने लिखा है यहाँ पर, ये मेन जो है ये मेरी एक्टिविटी बन के आएगी, एक्टिविटी अंडरस्कोर मेन डॉट एक्सएमएल के नाम से। तो लेआउट जैसे ही करेंगे, एक्सएमएल हमने लिखने की जरूरत नहीं है। ये सेट कंपोनेंट क्या करेगा, इट विल इनिशियलाइज द ऑल द कंपोनेंट दैट आर पास्ड इन द लेआउट और द एनी एक्टिविटी और एनी एक्सएमएल फाइल। सो दिस इज द ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट द फर्स्ट ऐप। तो आर क्लास क्या है, आर क्लास मेरी व्हेन योर एप्लीकेशन इज कंपाइल्ड, जब आपकी एप्लीकेशन कंपाइल्ड होगी तो एक आर नाम से ऑटोमेटिकली एंड्रॉयड एसेट पैकेजिंग टूल, ये टूल क्या करता है, जितने भी आपके फोल्डर बनते हैं, जितने भी आपकी लाइक पैकेज क्रिएट होते हैं जावा के अंदर, वो सारे के सारे क्रिएट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है AAPT। AAPT इज अ टूल दैट इज यूज टू क्रिएट योर एप्लीकेशन फोल्डर एट वेयर यू नीड इट। तो R क्लास उसी के थ्रू जो है जनरेट की जाती है, और R क्लास के थ्रू ही आप क्या करेंगे, यू कैन एक्सेस द ड्रॉएबल में जो आपने पास किया था। देखिए मैं यहाँ पर ड्रॉएबल फिर से दिखाता हूँ, ड्रॉएबल में सपोज करो मैंने एक इमेज पास कर दी है, तो उसको एक्सेस कैसे करेंगे आप, उसको एक्सेस करने के लिए भी मेरे पास रिसोर्स के जो R मेरे पास क्लास है, R डॉट ड्रॉएबल डॉट देन इमेज का नाम विदाउट इट्स एक्सटेंशन, बिना इसके एक्सटेंशन के आप उसका नाम पास करेंगे, यू कैन एक्सेस द दैट इमेज एट एनी वेयर इन योर एप्लीकेशन। सो दिस इज द इंट्रोडक्शन ऑफ आर क्लास, आई होप यू अंडरस्टैंड व्हाट इज आर क्लास। आर क्लास इज रिस्पॉन्सिबल टू एक्सेस द ऑल द रिसोर्सेज लाइक इमेज, लाइक एक्सटर्नल फाइल्स, लाइक यू कैन एक्सेस द XML फाइल, यू कैन एक्सेस द मैप मेप एंड मैनी मोर थिंग्स। This class is auto-generated by the AAPT. AAPT is a tool that is used to generating the assets package in your Android. I hope you understand. Is it okay? Say yes. ओके ओके, तो चलते हैं। देखिए मैं अभी एक आप लोगों को एंड्रॉयड की एप्लीकेशन कैसे बनाते हैं वो समझाता हूँ। तो सबसे पहले आपको आपकी सिस्टम के अंदर एक JDK इंस्टॉल करनी है। JDK मैं बताता हूँ, JDK जावा डेवलपमेंट किट आप जो है 1.11 कर लें या 1.8 कर लें, 1.13 कर लें, कोई भी आप कर सकते हैं, वो आपकी जो है अच्छी रहेगी, ठीक है। उसके बाद आप एंड्रॉयड स्टूडियो करेंगे, एंड्रॉयड स्टूडियो करने के बाद आपको क्या करना है, मैं अभी कैसे ये काम करेगा वो मैं समझाता हूँ। देखिए तो आपको जो है अपने सिस्टम में जैसे इंस्टॉलेशन करनी है, तो सबसे पहले यू हैव टू बी अंडरस्टैंड द वर्किंग ऑफ द एंड्रॉयड स्टूडियो। तो एंड्रॉयड स्टूडियो में जब भी आप वर्किंग के बारे में बात कर रहे हैं, तो यू हैव टू बी थिंक अबाउट कि आपको बेसिक कंसेप्ट ऑफ प्रोग्रामिंग थोड़े बहुत आने चाहिए। उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके बाद आप यहाँ पर जो है लाइक मेरे पास जो है बेसिक कंसेप्ट क्लियर है, फिर मैं जावा यूज करूँगा। जावा में क्या है कि जावा में आपको ओब्स कंसेप्ट, स्ट्रिंग और कलेक्शन भी आता है, यू कैन हैंडल द थिंग्स, और बेसिक
ऑपरेशंस लाइक प्रोग्रामिंग में हम जो है एडिशन करते हैं, सब्ट्रैक्शन करते हैं या कुछ और काम करते हैं, तो वो सारे के सारे आपको हैंडल करने आने चाहिए। दूसरी चीज क्या है कि क्लास, देखिए जावा के अंदर सारा का सारा काम हम क्लास के थ्रू करते हैं, तो क्लास कैसे जनरेट करते हैं, पैकेज जो है वो सबसे ऊपर होता है। जैसे मैंने पीपीटी में दिखाया था कि वहां पर सबसे पहले पैकेज था मेरा, उसके बाद मेरा क्या था, उसके बाद मैंने वहां पर लिखा था कि मेरा जो है क्लास मैंने जनरेट की थी। क्लास जो बनके आई थी मेरी वो मेन एक्टिविटी डॉट जावा के नाम से बनके आएगी बाय डिफॉल्ट। अगर आप उसका नाम चेंज करना चाहें चेंज कर सकते हैं। फिर दूसरी चीज क्या है, एक्सएमएल। एक्सएमएल जो भी आपकी बनके आएगी वो एक्सएमएल जो है आपकी इफेक्ट करेगी किस चीज को, आपके यूआई को। तो यूआई बनाना सबसे पहले आपको सीखना पड़ेगा। तो विजगेट मैं बताऊंगा अभी कैसे जनरेट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये मैंने एक एप्लीकेशन बना रखी है और मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं कर रखा, ये प्री डिफाइंड है, ठीक है। अभी ये ओपन होने में थोड़ा सा टाइम ले रहा है। तो आपको क्या करना है, अगर आपके सिस्टम में यू हैव द 8GB रैम और द i3 प्रोसेसर और द i5 और i7, यू कैन इजिली रन द एंड्रॉयड स्टूडियो। तो अभी मेरे सिस्टम में बहुत सारे प्रोजेक्ट बने हुए इसलिए ये थोड़ा सा टाइम ले रहा है। तो इसमें क्या करना होगा आपको, इसमें बटन कैसे बनते हैं और वो कैसे लिंक करते हैं हमारे जावा फाइल के साथ, वो मैं समझाऊंगा कि कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको ये सब करने के बाद यहाँ पर कुछ चीजें दे रखी हैं। इसने SDK दे रखा है, इसने यहाँ पर API दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या क्या चीजें क्या क्या काम करते हैं वो मैं समझाऊंगा। तो सबसे पहले ही जैसे एप्लीकेशन रन ओपन होगी तो ये मुझे कोड दे रहा है, यहाँ पर कोड किसका है, activity_main.xml का। अभी मैं बताऊंगा ये जनरेट कैसे करते हैं, क्रिएट कैसे करते हैं फर्स्ट एप्लीकेशन, वो भी मैं समझाऊंगा। तो पहले इसको समझ लेते हैं तब तक। तो ये activity_main.xml जो है वो रिसोर्स नाम के पैकेज में बन के आएगी। दूसरा मैंने यहाँ पर main.java जो है ओपन कर रखा है, ये देखिए ये अपने आप बन के आई है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पैकेज जो इसमें इंपोर्ट कर रखे हैं वो आ जाएंगे। मैंने यहाँ पर gain edu ये मैंने डाला है, इसका मतलब आप कुछ भी डाल सकते हैं, जरूरत नहीं है। बट जब कभी भी आप अपनी एप्लीकेशन को लाइव कर रहे हो तो योर एप्लीकेशन शुड बी यूनिक नेम, द नेम ऑफ योर एप्लीकेशन शुड बी यूनिक। अगर आपने सेम नाम से डाला है तो वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, वो आपकी रजिस्टर नहीं हो पाएगी। दूसरी चीज क्या है, यहाँ पर एक app.appcompactActivity है। ये appcompactActivity मुझे onCreate नाम का मेथड प्रोवाइड कर रही है और ये आपकी मेन एक्टिविटी के साथ मिलके आपकी जो XML के कंपोनेंट है उनको इनिशियलाइज करने का काम करेगा। ये मैंने बताया। अब चलते हैं, देखिए XML में क्या कर रखा है। XML में मैंने ये कर रखा है, अगर आपको कुछ भी ऐड करना है तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर इसमें बाय डिफॉल्ट कॉन्स्टेंट लेआउट आ रहा है, आपको इस लेआउट को चेंज करना हो तो चेंज कर सकते हैं। अब इसको चेंज करने के लिए आप यहाँ पर क्या क्या लिख सकते हैं, आप यहाँ पर रिलेटिव लेआउट यूज कर सकते हैं, आप यहाँ पर जो है लीनियर लेआउट यूज कर सकते हैं, आप यहाँ पर कार्ड लेआउट यूज कर सकते हैं। सबका अलग अलग मीनिंग है। लीनियर का मतलब यू आर गोइंग टू अरेंज योर कंपोनेंट लीनियरली। सपोज यू आर गोइंग टू अरेंज द कंपोनेंट इन हॉरिजॉन्टल वे, देन इन अ सिंगल डायरेक्शन यू कैन पास द लीनियर लेआउट। देयर इज नो एक्स्ट्रा अरेंजमेंट नीड इन द लीनियर लेआउट, बट यू कैन अरेंज द कंपोनेंट इन अ सिंगल डायरेक्शन, वेदर यू आर गोइंग टू लेफ्ट टू राइट और टॉप टू बॉटम। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, लीनियर लेआउट यूज किया और लीनियर लेआउट मैं यूज करूंगा। तो लीनियर लेआउट देखिए, जब आप ऊपर, जब इसने कॉन्स्टेंट लेआउट ऊपर नीचे ऊपर पास किया है तो नीचे भी वो कॉन्स्टेंट लेआउट ही क्लोज कर रहा है। तो आपको यहाँ पर लीनियर लेआउट अगर ऊपर पास किया है तो नीचे भी लीनियर लेआउट ही आपको क्लोज करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये मैंने पास कर दिया, तो लीनियर लेआउट आप पास कर सकते हैं, ये लीनियर लेआउट हो गया हमारा। अब इतना करने के बाद लीनियर में क्या होता है, आपको जो है ओरिएंटेशन पास करनी पड़ती है। देखिए ये मेन डॉट, ये क्या है, ये हमारी क्लास का नाम है, ये जावा की जो क्लास है, दिस इज जावा क्लास, ये हमारी ये क्लास है,
ये आपको पास करना पड़ेगा। आपको कौन सी क्लास फर्स्ट टाइम पे रन करनी है वो यहाँ पर बताना पड़ेगा, या किस क्लास के साथ आपको कंपेटेबल करना है वो आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा। अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं जो है वापस से अपने कोड पे आता हूँ, तो मैं जो है यहाँ पर ओरिएंटेशन पास करके दिखाता हूँ आपको। तो मैंने यहाँ पर ओरिएंटेशन पास की, तो मैं यहाँ पर ओरिएंटेशन पास करने के लिए सिंपली जब भी आपको कोई भी चीजें लिखनी होती हैं तो आप यहाँ पर एक तो सजेशन ले सकते हैं एंड्रॉइड से, दूसरा आप क्या कर सकते हैं, दूसरा आप ये कर सकते हैं कि खुद से लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सजेशन लेना चाह रहा हूँ ओरिएंटेशन, ओरिएंटेशन में जब भी आप करेंगे तो उससे आगे जो है मुझे एंड्रॉइड कुछ ऐसा लिखा हुआ आएगा। तो ये देखिए इसने एंड्रॉइड ओरिएंटेशन लिखा है, आई होप कि आप लोगों को विजिबल होगा। तो मैंने जैसे ओरिएंटेशन पे क्लिक किया तो ये आ गया। अब इसमें दो है, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। मैं कंपोनेंट को वर्टिकल दिखाना चाह रहा हूं, तो मैंने वर्टिकल किया तो ये वर्टिकल आ गया। अब मैं इस टेक्स्ट व्यू को हटा देता हूं। टेक्स्ट व्यू हटाने के बाद आप क्या करेंगे, यहां पर कोई भी कंपोनेंट आपको ऐड करना है, जैसे मुझे यहां पर बटन ऐड करना है तो मैंने बटन लिखा, और बटन ये सजेशन देगा आपको कि बटन कौन सा बटन आप ऐड करना चाह रहे हैं। तो देयर आर द लॉट ऑफ बटन्स, तो वो बहुत सारे बटन जो है इसमें अवेलेबल होंगे। अगर आपका यहाँ पे सजेशन आ जाता है तो आपका आधा काम जो है कम हो जाता है। तो सजेशन आ गया मेरा, मैंने एंटर किया। अब एंटर करते ही ये दो चीजें मुझसे पूछेगा, क्या क्या, एक तो लेआउट विड्थ। लेआउट विड्थ क्या होती है कि आप बटन की विड्थ कितनी रखना चाह रहे हैं। मैं बटन की विड्थ जो है टोटल मेरी जो विड्थ होती है जनरली वो 400 dp की होती है। अगर आप टोटल विड्थ से कम करना चाह रहे हैं तो आप यहाँ पर मैच करंट ना करके आप कुछ साइज पास कर सकते हैं। बट अगर आप साइज पास नहीं करना चाह रहे, आप पूरा कंप्लीट करना चाह रहे हैं, तो मैच पैरेंट कर लीजिए और यहाँ पर हाइट में रैप कंटेंट कर लीजिए। रैप कंटेंट का मतलब जितना कंटेंट आप डालेंगे उतने इसमें हाइट आ जाएगी। तो मैं यहाँ पर टेक्स्ट पास करना चाह रहा हूँ, तो मैंने टेक्स्ट यहाँ पे पास किया। टेक्स्ट में यहाँ पर लिख दिया फर्स्ट बटन या क्लिक, जो भी आप टेक्स्ट में पास करना चाहें। तो ये मैंने क्लिक लिख दिया यहाँ पे। क्लिक लिखने के बाद हम क्या करेंगे, यहां पर देखिए अगर आपको इस पे इवेंट लगाना है, मींस यू आर गोइंग टू बी पास द इवेंट, जैसे आपने जावा में किया होगा या फिर आपने HTML अगर वेब टेक्नोलॉजी पढ़ी हो तो उसमें भी इवेंट होते हैं कि मैं बटन पे क्लिक करूं तो क्या हो, तो ऑन क्लिक यहां पर भी लिख सकते हैं। तो ऑन क्लिक किस लिए यूज किया जाता है, ऑन क्लिक इज द इवेंट। आप ये इवेंट पास करके यहाँ पर एक फंक्शन का नाम पास कर दें, माई फन कुछ भी आप पास कर सकते हैं। ये मैंने पास कर दिया, ये फंक्शन का नाम है। और इसे फिर आपको क्लोज करना पड़ेगा, जो टैग आपने ओपन की है उसे क्लोज करना पड़ेगा। ये क्लोज हो गई। अगर आपको डिजाइन देखना है तो डिजाइन पे जाके आप देख सकते हैं डिजाइन कि आपका एक बटन जो है बनके आया हुआ होगा। ये देखिए सबसे ऊपर जो है एक बटन बनके आ रहा है, क्लिक वाला। तो ये जो क्लिक वाला बटन है मैं चाह रहा हूँ थोड़ा सा नीचे बन के आए या कुछ इस तरीके से। तो मैं क्या पास करूंगा यहाँ पर, मैं यहाँ पर जो है ऐसा कर लेता हूँ, मार्जिन पास कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर मार्जिन टॉप पास किया, मार्जिन टॉप पास कर लीजिए, लेआउट मार्जिन। और मार्जिन टॉप में मैंने 200 dp यूज कर लिया, पिक्सल भी यूज कर सकते हैं आप इफ यू वांट टू। देन जैसे मैंने मार्जिन पास किया है तो वो नीचे आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। और अगर आपको लेआउट से करना है तो आप यहाँ पर लेआउट से भी कर सकते हैं। जैसे मुझे बटन ऐड करना है तो मैंने बटन पे क्लिक किया, ड्रैग किया यहाँ से और ड्रॉप यहाँ पर कर सकते हो आप, ठीक है। और शायद अभी नहीं आया है, आ गया है, ये आ गया बटन, ठीक है। अब जहां पर भी इसको रखना है वहां पर रख लीजिए। तो मैंने ये बटन रखा है, प्रोग्रामिंग पे जाके इसका जो भी आपको पास करना है वो पास कर सकते हैं। लेआउट वैलिडिटी पे जाके भी आप पास कर सकते हैं, ठीक है। ये लेआउट वैलिडिटी है। तो ये दूसरा बटन आ गया, दूसरे बटन के ऊपर आपको क्या करना है, मार्जिन या पैडिंग कुछ भी पास करना है, यू कैन यूज हेयर। तो मैंने यहाँ पर टॉप मार्जिन यूज करना है, तो मार्जिन टॉप, तो ये आ गया मार्जिन टॉप। मार्जिन करोगे चारों डायरेक्शन में हो जाएगा, तो आपको मार्जिन टॉप करना है। तो मैंने यहाँ पर 20 dp पास कर दिया या 50 dp जैसे आप पास करना चाहें। आप डिजाइन में जाके उसका लेआउट देख सकते हैं। तो ये देखिए थोड़ा सा डिफरेंस बन के आ रहा है यहाँ पे,
ठीक है, इस तरीके से एक बटन और आ रहा मेरा ऊपर, जो यानी कि तीन बटन आने चाहिए हमारे। तो कोड पे जाके देखें, या बिल्कुल डेफिनेटली तीन बटन है यहाँ पे, ये देखिए तीन बटन आए हुए हैं। तो जहां पर जिसको रखना आप रख सकते हैं, ठीक है। तो ये बटन मैंने बनाए हैं, इस बटन को मैंने लिख दिया फर्स्ट बटन, और इसको ये मेरा क्लिक नाम का बटन था, ये सेकंड बटन, अब देखिए ये तो था सिंपल वर्क कि हम जो है कैसे करेंगे। अब देखिए मेरा जो जावा का काम है वो समझाता हूं। अब जब कभी भी आप ये वाला फंक्शन, अब मैं ये वाला फंक्शन मुझे वहां पे बनाना होगा, तो मैं यहाँ पे गया। अब देखिए मेथड के अंदर मेथड तो नहीं बना सकते हम, इससे बाहर निकल के बनाएंगे। तो यहाँ पर पब्लिक void फंक्शन का नाम my fun ये मैंने रखा और ये मैंने कर दिया। अब इस my fun के अंदर आपको view का रेफरेंस पास करना पड़ेगा। व्यू का क्यों रेफरेंस पास करना पड़ेगा? व्यू जो है आपके कंपोनेंट्स को लिंक करता है। तो मैंने यहाँ पर व्यू का रेफरेंस पास कर दिया। अब मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पर टोस्ट करना है। टोस्ट का मतलब होता है कि आप जो है एक मैसेज शो करना चाह रहे हैं। जैसे जावा के अंदर अगर किसी ने जावा पढ़ी है, वहां पर सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट एलन लिखते थे कुछ भी प्रिंट करने के लिए। अब यहाँ पर मुझे प्रिंट नहीं करना, जो मेरी एप्लीकेशन डन होगी तो उसमें पॉपअप दिखाना है या टोस्ट दिखाना है या कुछ और दिखाना है, मैं दिखा सकता हूँ। तो टोस्ट सबसे आसान है। और टोस्ट में क्या करना है आपको, टोस्ट में आप यहाँ पर जो है मेक टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। ये मेक टेक्स्ट है मेरा, मेक टेक्स्ट पे मैंने क्लिक किया। मेक टेक्स्ट में आप क्या पास करेंगे, सबसे पहले देखिए इसका दूसरा और आसान तरीका मैं बताता हूँ, आप लोगों को इतना ना करना पड़े। आप सिंपली यहाँ पर ऐसे भी पास कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर टोस्ट लिखा। टोस्ट लिख के आप कंट्रोल प्लस स्पेस बार एंटर कीजिए। अब यहाँ पर ये दो ऑप्शन मुझे देगा टोस्ट के, आपको नीचे वाला सिलेक्ट करना है। नीचे वाला जैसे सिलेक्ट करेंगे तो आपके पास सारी की सारी प्रोग्रामिंग अपने आप बन के आ जाएगी। आपको मेक टेक्स्ट के अंदर दिस पास नहीं करना या मेन एक्टिविटी डॉट दिस पास नहीं करना। आपको टेक्स्ट भी यहाँ पर टेक्स्ट पास करना, जो भी टेक्स्ट आपको पास करना वो पास कर सकते हैं। ये क्या है, ये मेरे पास एक कॉन्स्टेंट वैल्यू है जो कि बताती है कि आप जो टोस्ट बन के आएगा उसे शॉर्ट वे में रिप्रेजेंट करना चाह रहे हैं या लॉन्ग वे में रिप्रेजेंट करना चाह रहे हैं। शॉर्ट और लॉन्ग का मतलब है द लेंथ ऑफ द कंटेंट। इफ यू वॉन्ट टू पास द लेंथ इज लार्जर देन यू शुड हैव यूज हेयर लेंथ अंडरस्कोर लॉन्ग। इफ योर कंटेंट इज शॉर्टर देन यू शुड यूज हेयर लेंथ अंडरस्कोर शॉर्ट। देन आई एम गोइंग टू पुट हेयर द मैसेज हेलो पतन एनीवन, ये मैंने पास कर दिया। अब वो व्यू में मुझे एरर दे रहा है कि व्यू आपने क्यों यूज किया है, हमें समझ नहीं आ रहा है। तो मैं यहाँ पर कंट्रोल प्लस एंटर करता हूँ और व्यू को ऊपर जो है आपको इनहेरिट कर लेता हूँ। देखिए ये इनहेरिट हो गया है मेरा, सॉरी इंपोर्ट कर लिया मैंने, तो पैकेज मेरा आ गया। पैकेज आने के बाद आपको जो है आपकी वो एरर जो है रिमूव हो जाएगी। अब दूसरी तरीके से कैसे पास करें, ये तो पहला तरीका था कि बटन को कैसे लिंक करना है। तो बटन पे जैसे मैं सेकंड वाले बटन पे क्लिक करूंगा तो मेरा जो है वो यहाँ पर जाकर इसके साथ जो है काम करेगा। इन केस अगर आपने ऑन क्लिक इवेंट नहीं लगाया है, जैसे ये बटन है, तो आपको क्या पास करना पड़ेगा, आपको आईडी नाम का एट्रीब्यूट यूज करना पड़ेगा। आई एम गोइंग टू यूज हियर आईडी, मैंने आईडी यूज किया। अब ये आईडी मुझे कुछ और दिखा रहा है, मैं यहां पर फिर से जाता हूं। ओ आईडी ऑलरेडी पास कर रखी इसने बटन टू के नाम से, ये रही, ठीक है। तो बटन टू के नाम से मेरी आईडी, अगर आईडी चेंज करना चाहिए आप पास कर सकते हैं, बीटीएन कुछ भी पास कर दीजिए। तो ये मैंने बीटीएन पास कर दिया। अब यहाँ पर कैसे एक्सेस करेंगे, तो मैंने बताया था कि अगर आपको कुछ भी काम करना है तो आप जो है ऑन क्रिएट में एक्सेस करना चाहिए आपको, मतलब कहीं और भी कर सकते हैं, जरूरी नहीं है। बट जैसे आप आपकी एक्टिविटी जनरेट होती है तभी आप वो काम करना चाह रहे हैं, तो यू हैव टू बी इनिशियलाइज द और द पास द आईडी ऑफ द कंपोनेंट इनटू द क्लास। तो मेरे पास जो है बटन नाम की क्लास ऑलरेडी अवेलेबल है, तो यहाँ पर btn या कुछ भी आप नाम दे सकते हैं, ये मैंने दिया। अब ये btn मैंने तो पास नहीं किया, ये कहाँ पर है, ये मेरा इम्पोर्ट एंड्रॉयड .wizkit इसमें बटन के नाम से अवेलेबल है ये क्लास।
तो क्लास का नाम जावा के अंदर कैपिटल लेटर में होता है, तो ये बटन जो है मेरी वही क्लास है जो यहाँ पर थी, ठीक है, तो ये मैंने पास किया। अब इस बटन को मुझे क्या करना पड़ेगा, btn को इनिशियलाइज करना पड़ेगा। तो इनिशियलाइज करने के लिए मैं यहाँ पर गया, btn इनिशियलाइज मतलब यू हैव टू बी पास अ वैल्यू इनसाइड दिस btn बिकॉज क्लास रिक्वायर्ड सम इनिशियलाइजेशन ऑफ द ऑब्जेक्ट, मींस ऑब्जेक्ट नीड सम मेमोरी कि वो क्या क्या काम करेगा, उन सारे काम करने के लिए जितनी मेमोरी की नीड होगी उतनी मेमोरी हमें इसके अंदर पास करनी पड़ेगी। तो वो कैसे पास करेंगे, फाइंड व्यू बाय आईडी, दिस इज द मेथड फाइंड व्यू बाय आईडी, तो ये मेथड मैंने लगाया है। अब इसमें क्या करेंगे, मैंने कहा था कि आर नाम की क्लास बाय डिफॉल्ट बन के आती है, तो मैंने आर डॉट, अब मुझे आईडी गेट करनी है, तो आईडी आईडी नाम का एक एट्रीब्यूट बन के आएगा जो कि स्टैटिक टाइप का है, और बटन की मुझे एक्सेस करनी है तो btn मैंने ये एक्सेस किया। तो दिस इज द वे हाउ वी कैन एक्सेस द आईडी ऑफ द कंपोनेंट, चाहे आपकी आईडी यहां पर आपको दूसरे कंपोनेंट की क्यों ना एक्सेस करनी हो। जैसे मैं यहां पर एक एडिट टेक्स्ट ले लेता हूं, एडिट टेक्स्ट किस लिए होता है, टेक्स्ट व्यू इनपुट लेने के लिए, ठीक है, एडिट टेक्स्ट, तो ये मैंने लिया। अब ये क्या करेगा, ये मुझे कुछ सजेशन देगा, मैंने सजेशन पे क्लिक किया और यहाँ पर वही रैप मैच पैरेंट कर देंगे विड्थ को और रैप कंटेंट कर देंगे हाइट को, ठीक है, ये मैंने कर दिया। इतना करने के बाद यहाँ पर आप आईडी पास करेंगे, ठीक है, आपने आईडी पास की, आईडी में मैंने यहाँ पर एट द रेट आईडी आपको जरूर यूज करना, फिर उसकी आईडी जैसे नेम के लिए बना रहे हैं तो मैंने नेम यूज कर लिया, इसको टर्मिनेट कर दिया, ठीक है। अब ये चीज मैं क्यों पास कर रहा था, ये चीज मैं इसलिए पास कर रहा हूँ क्योंकि आपको समझा सकूं कि कोई दूसरा कंपोनेंट हो तो उसकी आईडी कैसे गेट करें। तो ये क्या है, एडिट टेक्स्ट है, एडिट टेक्स्ट, तो मैं यहाँ पर गया और यहाँ पर एडिट टेक्स्ट का एक वेरिएबल बनाऊंगा, ठीक है, तो यहाँ पर एडिट एडिट टेक्स्ट, या क्या जैसे मैं एंटर करूंगा तो ऊपर भी ऐड हो जाएगा और नीचे भी, ठीक है, तो इसका ये बेनिफिट है कि आप सीधा जो है आपको ज्यादा याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप सिंपल कंट्रोल प्लस एंटर कीजिए, आपका जो है सॉरी कंट्रोल प्लस स्पेस बार यूज कीजिए, कंट्रोल प्लस स्पेस बार से आप उसके जो भी पैकेज और जो भी फीचर अवेलेबल है वो आप एक्सेस कर सकते हैं, आपको पूरा लिखना नहीं पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पर एडिट टेक्स्ट का एक वो बना लिया है, ऑब्जेक्ट बना लिया है। अब ये ऑब्जेक्ट को हमें क्या करना पड़ेगा, एनालाइज करना पड़ेगा, तो मैंने इसको कॉपी किया यहाँ पर पेस्ट कर लिया और फाइंड व्यू बाय आईडी फिर से वही किया जो हम पहले करके आए। तो फाइंड व्यू बाय आईडी आप यहाँ पे लिखेंगे और ये मेथड कहाँ पर है, फाइंड व्यू बाय आईडी ये ऑलरेडी ऐप कंपोनेंट ऐप कंपैक्ट एक्टिविटी के अंदर अवेलेबल है, हमने नहीं बनाना पड़ा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, आर डॉट आईडी डॉट, अब मुझे क्या करना है, अब मुझे आईडी गेट करनी है एडिट टेक्स्ट की, तो एडिट टेक्स्ट की आईडी मैंने नेम पास किया था, ये देखिए मैं दोबारा दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैंने क्या पास किया था, यहाँ पर नेम पास किया था, दिस इज द नेम, दिस इज द आईडी ऑफ योर एडिट टेक्स्ट, तो यहाँ पर हम आए और यहाँ पर मैंने नेम पास कर दिया, देन आई एम गोइंग टू टर्मिनेट दिस थिंग, मैंने टर्मिनेट कर दिया उसको। अब इतना करने के बाद इस एडिट टेक्स्ट का मुझे टेक्स्ट गेट करना है, कब, जब मैं दूसरे बटन पे क्लिक करूं, तो बटन पे क्लिक करने के बाद स्ट्रिंग देखिए ये हमें स्ट्रिंग टाइप की वैल्यू देगा, तो मैंने यहाँ पे स्ट्रिंग लिखा और स्ट्रिंग में str या नेम ही लिख लिया, जो भी आपका मन करे, जैसे नेम लिख लिया मैंने इक्वल्स टू, अब मुझे किससे गेट करना है, एडिट टेक्स्ट में जो भी कुछ लिखा है आपने वो गेट करना है मुझे, तो यहाँ पर गेट टेक्स्ट नाम का मेथड है, ये गेट टेक्स्ट मैंने अप्लाई किया, गेट टेक्स्ट हो गया। अब इसको स्ट्रिंग में मुझे बदलना पड़ेगा, तो टू स्ट्रिंग नाम का मेथड है, तो टू स्ट्रिंग मैंने कर दिया और ये करने के बाद अब मेरी स्ट्रिंग की वैल्यू आ गई है। अगर आप दोबारा टोस्ट करना चाहें तो दोबारा टोस्ट कर सकते हैं, मैं इसको जो है हटा के नीचे पेस्ट कर रहा हूं और आपके नाम को जो है टोस्ट कर रहा हूं यहां पे, ठीक है, तो हेलो बटन ना करके आपका जो नेम है वो मैं पेस्ट कर रहा हूं। ये कॉन्केटिनेट कर रहा हूँ, प्लस ऑपरेटर से मैं कॉन्केटिनेट कर रहा हूँ किसको, आपकी जो नेम नाम का जो मेरे पास जो है वेरिएबल है जिसमें वैल्यू आई है नेम की उसको, एंड देन
मेरी जो इस नेम नाम की स्ट्रिंग है नेम और स्पेस उसके साथ, तो मैंने नेम रख दिया। तो ये हो गया हमारा कि कैसे हम जो है कॉन्केटिनेट करेंगे। कॉन्केटिनेट करने के लिए आपको प्लस ऑपरेटर यूज करना पड़ेगा, स्ट्रिंग है मेरी, तो ये मैंने सेव कर दिया। सेव करने के बाद आपको अभी क्या करना है, आपको अभी एक चीज और करके देखनी है इसके साथ। देखिए मैं क्या बताता हूँ, तो मुझे जो है यहाँ पर मैं हिंट भी पास कर सकता हूँ। जैसे जब आप डिजाइन देखेंगे तो डिजाइन में आपको दिखेगा कि आपने यहाँ पर एक एडिट टेक्स्ट पास किया है, आपको रन किए बगैर ही आपको पता लग जाएगा कि कैसे दिखेगा। ये देखिए इसके ऊपर टेक्स्ट आ रहा है, फर्स्ट लिखा हुआ ऊपर, यहाँ पे क्लिक लिखा हुआ है, यहाँ पे सेकंड लिखा हुआ है। तो आप यहाँ पर जो भी कुछ लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। वो कैसे लिखेंगे, एक तो मेरा जो है यहाँ पर एक चीज है, दैट इज द टेक्स्ट। टेक्स्ट ना पास करके आप यहाँ पर हिंट भी पास कर सकते हो। तो मैंने हिंट यूज किया, सॉरी हिंट, अब हिंट पास करके मैंने लिखा एंटर योर नेम, ठीक है, मैंने लिखा, सेव किया। सेव करके आप डिजाइन को देख सकते हो। तो डिजाइन में देखिए यहाँ पर ये लाइट ग्रे कलर में जो है लिखा हुआ रहा है एंटर योर नेम। मैं इसको थोड़ा सा इंक्रीज कर देता हूँ ताकि आपको विजिबल हो जाए। तो ये देखिए मेरा विजिबिलिटी शायद आपको हो रही होगी, ये डेटा मेरा दिख रहा है यहाँ पे। आई हैव टू बी ट्रैक दिस थिंग, ओके ओके, देन गोज टू द अपर। ये देखिए अभी मेरा प्रॉपर वे में दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से मेरा जो है बन के आएगा। तो ये डिज़ाइन जो है मेरा इस तरीके से, मैं थोड़ा सा और छोटा कर देता हूँ, ये मेरा डिज़ाइन बनेगा। तो इस डिज़ाइन को आप देख के ऐसे कर सकते हैं। अब आपको जो है प्रोग्रामिंग नहीं करनी, आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। तो कर सकते हैं, देखिए यहाँ पर जैसे मुझे इमेज चाहिए तो मैंने इमेज व्यू को यहाँ से ड्रैग करके इसमें ड्रॉप कर देना है। तो ये ड्रॉप कर दिया मैंने, ठीक है। ड्रॉप करने के बाद इसकी प्रोग्रामिंग मेरे पास आ गई होगी। तो प्रोग्रामिंग में आपको करना क्या होगा, आपको उसकी डायमेंशन पास करनी होगी। तो डायमेंशन पास करने के लिए देखिए मेरे पास एक इमेज व्यू की प्रोग्रामिंग यहाँ पर आ गई होगी। वेयर इज द इमेज व्यू, शायद वो आया नहीं है, हम दोबारा ऐड करते हैं। तो फिर से ड्रैग कर लीजिए एंड ड्रॉप कर दीजिए। ओके प्रवीण सर, हाउ मच टाइम यू नीड? 10 मिनट मोर। ओके देन ओके ओके। तो अभी हमारे पास जो है ये इमेज का पाथ पूछ रहा है कि आप कौन सी इमेज पास करना चाहोगे। आप यहाँ पर अलग अलग इमेज पास कर सकते हैं। तो कौन सी इमेज आपको चाहिए यहाँ पर देखिए। तो मैंने सपोज कीजिए मैंने ये कर दिया है, ये मेरे पास इमेज है, मैंने ये ओके कर दिया यहाँ पे, ठीक है। तो वही इमेज आपकी यहाँ पर विजिबल हो जाएगी, ठीक है, ये हो गई इमेज। तो दिस इज द इमेज दैट इज अपीयर्स फ्रॉम द योर इन बिल्ट, ये ड्रॉएबल से उठाई है इसने। तो यहाँ से इसने बैकग्राउंड के लिए ये इमेज उठा ली है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर जो है चीजें पास कर सकते हैं। Then I hope आपको समझ आ गया होगा कि कैसे आपको करना है। अब जो लास्ट स्टेप है मेरा वो क्या है, मोबाइल को कनेक्ट कैसे करें। आप अगर आपके पास एमुलेटर नहीं है, मेरे पास जैसे अभी एमुलेटर नहीं है, तो मैं मोबाइल को कैसे कनेक्ट करता हूँ। यू हैव टू बी अ डेटा केबल टू कनेक्ट यूर मोबाइल विद लैपटॉप। जैसे लैपटॉप से कनेक्ट करेंगे तो आपको क्या करना होगा यहाँ पे, मैंने क्लिक इसको जो है यहाँ पर ऐड किया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर नो डिवाइस दिखा रहा मुझे, ठीक है, नो डिवाइस। इसके बाद जो है मैं यहाँ पर आता हूँ, ये मेरा है, ठीक है। यहाँ पर ये कुछ देर के बाद मुझे डिवाइस दिखाएगा, तो मैं थोड़ी देर वेट कर लेता हूँ। ये आ गया मेरा वीवो 190, ठीक है। अगर आपका डिवाइस नहीं आ रहा है तो आप क्या करेंगे, आपकी सेटिंग्स में जाएंगे, आपका जो भी मोबाइल है, मोबाइल का मॉडल है, उसमें आपको जो है बिल्ड नंबर ढूंढना है कहाँ पर है। मेरे वाले में क्या है, सेटिंग्स में जाके मोर सेटिंग्स में जाना है मुझे। मोर सेटिंग्स में मुझे जो है यहाँ पर ऑटोमेटिकली बिल्ड नंबर मिल गया मुझे, ठीक है। बिल्ड नंबर को मैंने 7 times जो है प्रेस करना है। 7 times प्रेस करने के बाद क्या होगा, ऑटोमेटिकली दिस इज कन्वर्टेड इंटू द डेवलपर ऑप्शन, वो डेवलपर ऑप्शन ऑन कर देगा। डेवलपर ऑप्शन ऑन होगा तो क्या होगा मेरा, देखिए जैसे डेवलपर ऑप्शन ऑन हुआ तो आप क्या करेंगे, जैसे यूएसबी कनेक्ट की है तो एक बार दोबारा फिर से कनेक्ट करेंगे यूएसबी को,
और वो एक मैसेज देगा आपके स्क्रीन के ऊपर कि यूएसबी में आप क्या करना चाह रहे हैं। तो फाइल को ओके करना है और आपको उस यूएसबी कनेक्शन में जाके वहां पर यूएसबी डिबगिंग का ऑप्शन आएगा, यूएसबी डिबगिंग। मैं ये सारी चीजें आपको शो करूंगा कि कैसे करेगा वो, ठीक है। तो यूएसबी डिबगिंग करने के बाद वहां पर आपको यूएसबी डिबगिंग ऑन करना है। ऑन करने के बाद दोबारा कनेक्ट करेंगे मोबाइल को तो यहाँ पर आपका मोबाइल शो हो जाएगा। अगर नहीं होता तो यही प्रोसेस आप 2 या 3 बार करें, बस ज्यादा बार नहीं। अगर 2 या 3 बार करने से आपका हो जाता है तो मतलब कनेक्ट हो गया, अदरवाइज हमें थोड़ा सा चेंजेस करने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये करने के बाद अब आप रन कर सकते हैं। अगर आपके पास एमुलेटर है तो आप यहाँ पर जाएंगे एवीडी, मैंने बताया था ना एंड्रॉयड वर्चुअल मशीन, ठीक है। एंड्रॉयड वर्चुअल मशीन, एंड्रॉयड वर्चुअल डिवाइस का जो मैनेजर है मेरे पास, इस पे जाके आप यहाँ पर जो भी आपका डिवाइस होगा वो यहाँ से, अभी मैंने कोई भी वर्चुअल डिवाइस क्रिएट नहीं कर रखा है तो यहाँ पर क्रिएट करने के लिए बोल रहा है। अगर आपने क्रिएट कर रखा होता तो यहाँ पर आ जाता, आप उसे रन कर सकते थे। अभी मैं इससे रन करूंगा तो अगर देखिए, अगर आपके प्रोग्राम में कोई भी एरर होती है तो नीचे जो है डिबगिंग मोड में आपको एरर शो कर देगा। अभी मेरा प्रोसेसिंग में चला हुआ, देखिए यहाँ पर बॉटम में जो है मुझे दिखाई रहा है कि ये प्रोसेसिंग में है, ठीक है। तो ग्रीडल, ग्रेडल बिल्ड रनिंग, तो ये क्या बता रही है कि जो आपने ग्रीडल बनाए हैं उनको ये क्या कर रहा है, रन कर रहा है। इसमें क्या है कि आपकी वर्चुअल मशीन है, वर्चुअल मशीन मैंने अपने मोबाइल को बना दिया अभी, ठीक है। और रन टाइम भी मेरा कौन देगा, मुझे मोबाइल देगा, तो मैंने दोनों काम इसी के अंदर कर दिए हैं। तो ज्यादा प्रॉब्लम ना हो इसलिए मैंने जो है मोबाइल को कनेक्ट कर दिया है। अब भी क्या होगा कि आपको एक डिफॉल्ट, यहाँ पर एक डिफॉल्ट इमेज के साथ आपको एक आइकन बना हुआ दिखेगा सबसे लास्ट में, एट द एंड ऑफ योर मोबाइल स्क्रीन, ठीक है। अगर बहुत सारी ऐप आ रखी हैं तो आप सबसे लास्ट में जाके देखिएगा कि जब सबसे लास्ट वाली एक्टिविटी है वहां पर जो है आपको ऐप का एक अलग से सिंबल बनके दिखाई देगा, जिसमें एंड्रॉयड की एक डिफॉल्ट इमेज बनके आएगी, ठीक है। उसको जैसे ही ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद जो आपने काम इसमें किया है वही काम वहां पे शो करेगा। तो ये था मेरा ऑल अबाउट द इंट्रोडक्शन अबाउट द एंड्रॉयड। ये जो एप्लीकेशन जो बन रही है ये मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगा ईमेल के साथ, ठीक है, आप उसको देख सकते हैं। आई होप कि आप लोगों को समझ आया होगा। अगर किसी को कोई भी डाउट है तो मुझसे अभी पूछ सकते हैं। इनका डाउट है ओमकार का, ओमकार काले जी आपका डाउट है, इट इज वर्क स्मूथली ऑन द 4GB रैम, आपके प्रोसेसर के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर आपका प्रोसेसर i5 है या i3 10th generation है, इट विल वर्क स्मूथली। i3 पे डेफिनेटली वर्क करेगा, i3 7th generation आप यूज करेंगे तो ये डेफिनेटली वर्क करेगा। मोस्ट वेलकम। और किसी कोई डाउट है? एनीवन हैव एनी डाउट? तृप्ति इज टाइपिंग समथिंग। यस तृप्ति, इज देर एनी डाउट ऑफ एनीवन? If no, then thank you so much to attend this session, and I'm very happy to teach you all of this, and really sorry for the system. So sir, Somnath sir, are you there? Yes sir. Any doubt? Okay. Questions? Sir, any questions from student side? Okay. So thank you Praveen sir for your valuable interaction sessions, the way you have interacted, demonstrated. It was eye-opening session, those who are interested to work with Android technology. And I hope very soon we will be together. Thank you sir. Thank you. Okay. Most welcome sir. Thank you so much. Thank you students. Yes. We'll take a pause here. Student, you can continue your further timetable. Thank you all. Thank you. Thank you, sir.